मेरी ज़िंदगी तो ज़्यादातर मतलब फ़ौजियों के पीछे, फ़ौजी बनने के पीछे और ऐसा कुछ काम कर कर सकूं जो फ़ौजी करता है, जो फ़ौजी को मदद कर सके। इस सिलसिले में मैं एक शख्स से मिला जो कि एसएफएफ के मेंबर हैं, स्पेशल फ्रंटियर फोर्स। उनसे मेरी कुछ मुलाकात हुई, बातें हुई, उनके ऊपर मैंने कुछ बातें लिखी हैं कि वो सोचता कैसे, एक फ़ौजी सोचता कैसे लड़ने के बारे में, जीने के बारे में, है ना, जीवन के बारे में, मरने के बारे में। ठीक है, तो पहले मैं कुछ कविताएँ, कुछ पंक्तियाँ बोलूँगा, फिर कविता स्टार्ट करूँगा। कुछ पंक्तियाँ ऐसे हैं कि मेरे वतन की मिट्टी, मेरे वतन की मिट्टी मुझसे बारी बारी कहती है, मेरे वतन की मिट्टी मुझसे बारी बारी कहती है, क्या दिल में तेरे, क्या दिल में तेरे शहादत की खुमारी सी रहती है, क्या दिल में तेरे शहादत की खुमारी सी रहती है। फिर एक फौजी क्या बोलता है, एक दूसरी कविता है, फौजी बताता है कि पिघला कर लोहा, पिघला कर लोहा रगों में अंगारे भरने आया हूँ, पिघला कर लोहा रगों में अंगारे भरने आया हूँ, ज्वाला से लेकर आँखों में, ज्वाला से लेकर आँखों में चिंगारी भरने आया हूँ, ज्वाला से लेकर आँखों में चिंगारी भरने आया हूँ, और वीर बलिदानों की गाथा की, वीर बलिदानों की गाथा की वाणी बनने आया हूँ, वीर बलिदानों की गाथा की वाणी बनने आया हूँ, आया हूँ, आया हूँ माँ मैं तुझ पर मर मिटने, आया हूँ माँ मैं तुझ पर मर मिटने, मैं फौजी बनने आया हूँ। फिर ऐसा बोलते हैं कि फौजियों के लिए बड़ी बंदिश होती है ना, बड़ा स्ट्रिक्ट रूटीन होता है, लेकिन फौजी बोलता है मैं तो आज़ाद हूँ। किस तरह बोलता है वो, घायल ही सही जिंदा हूँ, घायल ही सही जिंदा हूँ, खुली हवा का परिंदा हूँ, घायल ही सही जिंदा हूँ, मैं खुली हवा का परिंदा हूँ, आंधियों से डरता नहीं, आंधियों से डरता नहीं, मैं खुद में एक तूफान हूँ, आंधियों से डरता नहीं, मैं खुद में एक तूफान हूँ, उड़ने को तैयार हूँ नए आसमान में, उड़ने को तैयार हूँ नए आसमान में, पहली किरण का आगाज हूँ, पहली किरण का आगाज हूँ, आज़ाद हूँ, आज़ाद हूँ मैं। अब दूसरी कविता कि एक सैनिक को क्या क्या सहना पड़ता है, उसके ऊपर मैंने लिखी है ना, उसकी एक पूरी जर्नी के बारे में। तो यहाँ पे जो सैनिक है वो एक पतंगे की तरह मैंने दर्शाया है, गौर दीजिएगा। लगता हवाओं से कुछ कह रहा, लगता हवाओं से कुछ कह रहा, वो बह रहा था जिद में अपनी, लगता हवाओं से कुछ कह रहा, वो बह रहा था जिद में अपनी, एक पतंगा चला, एक पतंगा चला शमा में राख होने, एक पतंगा चला शमा में राख होने, आंधी या तूफान, आंधी या तूफान वो जलता जला जा रहा था, आंधी या तूफान वो चलता चला जा रहा था, बुझता कभी जलता, जलता कभी बुझता, पर वतन के नगमे गा रहा था, पर वतन के नगमे गा रहा था, हर कोशिश, हर कोशिश उसकी मंजिल को करीब खींचती थी, हर कोशिश उसकी मंजिल को करीब खींचती थी, और मशक्क़त उसकी देख, मशक्क़त उसकी देख शिद्दत भी आंखें मींचती थी, सफ़र लंबा इतना वो कहाँ कहीं रुका होगा, सफ़र लंबा इतना वो कहाँ कहीं रुका होगा, है यकीन बाखुदा वो हिज्र में कई रातें जगा होगा, वो हिज्र में कई रातें जगा होगा, और खुदा ने तकदीर में, खुदा ने तकदीर में उसकी यकीने फ़ना लिखा होगा, खुदा ने तकदीर में उसकी यकीने फ़ना लिखा होगा, वो ऐसा जला क्या कोई परवाना जला होगा, वो ऐसा जला क्या कोई परवाना जला होगा, रंग उसका है चमकते आफताब जैसा, रंग उसका है चमकते आफताब जैसा, जो मुस्कुराए सर कलम पर भी, जो मुस्कुराए सर कलम पर भी, ढंग बेबाक ऐसा, ढंग बेबाक ऐसा, है गुजारिश, है गुजारिश रुख हवाओं का खुदा अब मोड़ दे तू, है गुजारिश रुख हवाओं का खुदा अब मोड़ दे तू, और इंतहा हुई बहुत, इंतहा हुई बहुत, उसको उसे उसकी मंजिल से अब जोड़ दे तू, उसे उसकी मंजिल से अब जोड़ दे तू, बस अब उसे शहादत का कफन ओढ़ने दे,
बस अब उसे शहादत का कफन ओढ़ने दे और रूह अपनी अमर जवान ज्योति से जोड़ने दे। रूह अपनी अमर जवान ज्योति से जोड़ने दे और वो चला शम्मे वतन में पाक साफ होने। वो चला शम्मे वतन में पाक साफ होने, एक पतंगा चला शमा में राख होने। फिर मैं मतलब बचपन से ना ऐसे काफ़ी रिवोल्ट करता आया हूँ, तो उसके ऊपर एक मैंने कविता लिखी थी। जब बूंद बगावत करती है, जब बूंद बगावत करती है, दरिया से खिलाफत करती है, तब बैठ हवा उड़ जाती है, तब वह बैठ हवा उड़ जाती है, वह अंबर से जुड़ जाती है। तुम भी चुपना बहना सीखो, तुम भी चुपना बहना सीखो, ना नियति को सहना सीखो, ना नियति को सहना सीखो। यलगार करो सब मेरा है, हुंकार भरो जग मेरा है। कुछ भाग्य नहीं सब इच्छा है, कुछ भाग्य नहीं सब इच्छा है। जो भाग्य मिले वह भिक्षा है, जो भाग्य मिले वह भिक्षा है। तुम भी क्यों भिक्षुक बनते हो, क्यों पौरुष की ना सुनते हो। तुम भी क्यों भिक्षुक बनते हो, क्यों पौरुष की ना सुनते हो। अरे उठो करों को खोलो तो, उठो करों को खोलो तो, आदेश जगत से बोलो तो, हर मार्ग स्वतः खुल जाएगा और भाग्य दौड़ता आएगा। और एक आखिरी कविता, वो मैंने कई बार इस मंच पर सुनाई भी है, कि आरज़ू नहीं कि बनकर कोई लफ्ज़, आरज़ू नहीं कि बनकर कोई लफ्ज़ हर ज़बां पर मेरा नाम आए। आरज़ू नहीं कि बनकर कोई लफ्ज़ हर ज़बां पर मेरा नाम आए। नहीं चाह कि मेरे हिस्से में, नहीं चाह कि मेरे हिस्से में शोहरत और दौलत तमाम आए। नहीं चाह कि मेरे हिस्से में शोहरत और दौलत तमाम आए। अरे मैं किसी रूप के नूर का नहीं कायल, मैं किसी रूप के नूर का नहीं कायल। सोचूं कभी जो इश्क तो, सोचूं कभी जो इश्क तो, जहन में बस मिट्टी का ही ख्याल आए। सोचूं कभी जो इश्क तो, जहन में बस मिट्टी का ही ख्याल आए। और आरज़ू है तो बस इतनी सी, आरज़ू है तो बस इतनी सी, कि जीते जी तो करूं फ़र्ज़ अदा अपना, कि जीते जी तो करूं फ़र्ज़ अदा अपना। और जब मरूं तो ज़बां पर इनकलाब आए, और जब मरूं तो ज़बां पर इनकलाब आए। मेरा हर सांस से नाता बस इतना सा हो, मेरा हर सांस से नाता बस इतना सा हो, कि आए तो वतन की खुशबुएं गुल लाए, कि आए तो वतन की खुशबुएं गुल लाए, और जाए तो शहादत की फ़िज़ा में घुल जाए, और जाए तो शहादत की फ़िज़ा में घुल जाए। मुझे फ़िक्र है तो बस इतनी सी, मुझे फ़िक्र है तो बस इतनी सी, कि जितना भी हो उतना सही, जितना भी हो उतना सही, जितना जियूं उतना सही। पर मेरे जीने का हर लम्हा, मेरे जीने का हर लम्हा मेरे वतन के काम आए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।